गणेश जी आपके लिए शायरी लेकर आए हैं, ध्यान से सुनिएगा। बड़ी ही प्यार से बनाया है मैंने शायरी के एक लाइन अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बिना देर किए शायरी को स्टार्ट करते हैं। हर घड़ी हर पल तेरा ही नाम लेते हैं गणेश जी, हर घड़ी हर पल तेरा ही नाम लेते हैं। खुदा की कसम हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं। खुदा की कसम हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं। एक गुलाब कहता है प्यार करने के लिए, एक गुलाब कहता है प्यार करने के लिए। हर घड़ी तेरा नाम लेने के लिए, हर घड़ी तेरा नाम लेने के लिए। ना कभी कम होगा ना कभी ख़त्म होगा, ना कभी कम होगा ना कभी ख़त्म होगा। तेरे नाम का प्यार है हर पल होगा और तुमसे होगा। तेरा नाम का प्यार है हर पल होगा और तुमसे होगा।